अरे भाई वो देखो, अरे भाई हेलो अंकल जी, जोमेटो बैग को आग लग गई। बाइक रोको, बाइक रोको भाई, बाइक रोको, बाइक रोको, बाइक रोक लो, बाइक रोक लो भाई, आग लग गई। बैठ उतरो ना, बाइक से उतरो, बाइक से उतरो, बाइक से उतरो, बाइक से उतरो भाई। अरे भाई उतार उतार उतार, रुको रुको। अरे यार कर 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 कर, बैग से उतार दे बाइक को, ना आग लग जाए। बैग को खोल दे, बैग को खोल दे, बैग को खोल दे, बैग को खोल दे भाई, दबा दे, पैर से मार दे, पैर से। बहुत हट गई, हट गई, रुक गई। अरे भाई साहब देखो भाई, आग लग गई थी ऑन रोड भाई, शुक्र है भगवान ने बचा लिया, नहीं तो अभी तुम्हारी ना बुलेट पे आग लग जाती। अरे आपको तो नहीं लगी ना? कमर पे दिखाना जरा। अरे भाई ये देखो, यहाँ जल गया क्या तुम्हारे? भाई पूरा गीला हो गया तुम्हारे कपड़े। कोई बात नहीं भाई साहब, आपकी जान बच गई यार, कोई दिक्कत नहीं है। क्यों भाई साहब, जान बच गई, इससे बढ़िया क्या है? देना था यार, ऑर्डर देखो, ऑर्डर दो भी चली जाएगी यार। अरे कोई बात नहीं, अपने बुलेट को ले रखिए भाई साहब, ये तो देखो। अरे भाई बुलेट पे ऑर्डर कर रहे थे और भाई पीछे आग लग गई पूरे बक्से को, अभी भाई बुझाई है देखो।